तो हम आए थे यहाँ नेटोली विलेज में, तो मैंने ये फूल देखे, काफी सुंदर लगे और मैं ये बुके बना रहा हूँ। वैसे ये फूल मतलब कि मानसून से, जो मानसून की स्टार्टिंग का टाइम होता है उस पर खिलता है और काफी सुंदर लगता है, मुझे तो बहुत सुंदर लगता है। अगर ऐसा बुके किसी को चाहिए तो फिर कांटेक्ट कर लो मुझसे, अगर नहीं चाहिए तो फिर देख लो। नाइस, देखो कितना प्यारा है। वेरी नाइस।